यहाँ से देखने का क्या नज़ारा है, यहाँ से देखिए ज़्यादा दिखता है। पठान है चाचा, पठान है, पठान से कितना देखिए। अरे क्या बोलिए, ये है जलप्रपात केवची का। इस पर आदमी गिरने पे 6 दिन पे बॉडी निकलती है ऊपर। गोली इस पार से उस पार मारने पे गोली उस तरफ नहीं जाती है, कंफर्म बात है। हाँ चाचा, उनसे से ना कैसे जाते हैं, उनसे खड़े हो जा। हमरा ऐसा लगा सारी ठाकुर है, पायगन रहा है, खड़ा करा दी तुम्हारी पीछे से निशाना लगा के कैसे देख गोली नहीं लगा नहीं लगा। एक जन भाग लगा तेरा निशाना नहीं थे, मैं मार्केट जाता हूँ। सबसे खतरनाक इंसान है।